इंजन की स्टार्टिंग लंबी हो जाए और इंजन स्टार्ट करें, उसके बाद रेस दें, गाड़ी नॉकिंग करना स्टार्ट हो जाए, तो नॉकिंग का क्या रीज़न आता है और क्या मसला। तो देखें जिस तरीके से अगर आपने पेट्रोल कहीं से डाला है और पेट्रोल के अंदर कचरा या सेम है पानी की, तो वो जब आगे जाएगा तो गाड़ी नॉकिंग करना स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर गाड़ी नॉकिंग कर रही है तो सबसे पहले आप खोलें इसका पेट्रोल फ़िल्टर और चेक करें कि पेट्रोल फ़िल्टर के अंदर कचरा या पानी की सेम तो नहीं आया, क्योंकि जब भी गंदा पेट्रोल आगे जाएगा इंजेक्टर के पास तो वो जब आग नहीं लगाएगा तो गाड़ी नॉकिंग करना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो हमने सबसे पहले इसका फ्यूल फ़िल्टर खोल के चेक किया है और खोल के चेक करेंगे फ्यूल फ़िल्टर में कचरा है, कार्बन नहीं। तो जिस तरीके से फ़िल्टर आप देख सकते हैं कि फ़िल्टर के अंदर गंदा पेट्रोल है और इसके अंदर कार्बन भी होगी। मैं दिखाता हूँ आपको ज़रा कचरा, जिसकी वजह से देखें ये गंद निकल रहा है। तो जब ये पेट्रोल आगे जाएगा तो ज़ाहिर बात है गाड़ी नॉकिंग